नमस्कार दोस्तों, स्वागत है हमारे YouTube चैनल में। तो गाइज आज मैं आपको बताऊंगा दोस्तों, ये फोर्ड का सेल्फ है। ये तो ट्रैक्टर के अंदर जो स्टार्टिंग प्रॉब्लम आ रही थी, जो चाबी से स्टार्ट नहीं हो रहा था और हम पाना लगाकर इसको स्टार्ट करते हैं। हम पाना लगाते हैं, ये वाला यहाँ पर पाना लगाते हैं, डायरेक्ट करते हैं स्टार्ट। ये दोनों नट हैं बड़े वाले, इसी को यहाँ पर लगाकर स्टार्ट करते हैं, तब तो ये स्टार्ट हो रहा है, अच्छे से हो रहा है। और जब हम चाबी से इसको स्टार्ट करते हैं तो वो आवाज़ केवल ये आती है, टक टक की आवाज़ आती है गए। तो दोस्तों ये टक टक की आवाज़ क्यों आती है, किस वजह से आ रही है? टक टक की आवाज़ करती हैं लेकिन चाबी से स्टार्ट नहीं होता है, और पाना लगाते हैं तो स्टार्ट हो जाता है। तो आज वही प्रॉब्लम हम आपको बता रहे हैं। और आप हमारे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, और जिन लोगों ने हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लिया है उसका बहुत बहुत धन्यवाद। तो दोस्तों ये सेल्फ है, सेल्फ के अंदर यहाँ पर जो हमारी ये सेल्फ के अंदर कोयल लगी हुई होती हैं, इसी को हम सोलोनाइड स्विच बोलते हैं 407। जो हमने इसको खोला है और खोल कर हम गाइज आपको बता रहे हैं। और ये वाली प्रॉब्लम जो टक टक की आवाज़ आती है ना, तो दोस्तों टक टक की आवाज़ आती है, तो वो टक टक की आवाज़ आती है इस कोयल की गाइज। तो ये कोयल तो काम कर रही हैं, लेकिन इसी का जो सेल्फ के अंदर ये कोयल सप्लाई नहीं दे पा रही हैं। वो क्यों नहीं दे पा रही हैं, किस वजह से नहीं दे पा रही हैं, तो उसी को वीडियो को ध्यान से देखना गाइज। तो हम इस कोयल को खोल लिए हैं और सोल्डिंग वायर इसको हटा लिए हैं। तो ये हमने आपको खोल कर दिखाया है दोस्तों। ये यहाँ पर जो इसके अंदर ये लगा हुआ होता है, कैप प्लेंजर बोलते हैं इसी को। और इसके अंदर ये वाली जो पत्ती आती हैं, इसी के अंदर ये कैप प्लेंजर की प्रॉब्लम थी इसी के अंदर। ये वाली जो पत्ती है ना, ये बिल्कुल आप देख सकते हो ख़त्म हो चुकी है दोस्तों। ये ब्लेड इसी के अंदर कॉपर की ब्लेड आती हैं, ये बिल्कुल ख़त्म हो चुकी हैं। इस वजह से ये कोयल टक टक कर रही है। तो ये टक टक इसलिए कर रही हैं कि कोयल तो बराबर तरीके से काम कर रही हैं, लेकिन इसी का जो यहाँ पर डीजल भी जा चुका था अंदर यहाँ पर, तो इस वजह से कार्बन आ गया था। और उसके बाद में ये भी प्रॉब्लम है, ये बहुत पुरानी हो चुकी हैं क्योंकि घिस कर ख़त्म हो चुकी हैं बराबर तरीके से। एक साइड से आप देख सकते हो शेप है, और एक साइड से बिल्कुल ख़त्म हो चुकी है। तो ये वाली जो पत्ती है ना, तो ये वाले इसी के अंदर दो नट हैं, जो अंदर से नट टच होते हैं, अंदर से ये वाली जो पत्ती दोनों नटों को टच करती हैं, तो ये काम नहीं करती। तो ये सप्लाई जब बैटरी वायर लगता है इसी के अंदर, इस वायर से सप्लाई इसी के अंदर नहीं जाती है। तो हम इसलिए हम पाना लगा रहे, क्योंकि सेल्फ तो हमारी प्रॉब्लम है ही नहीं, सेल्फ रेडी है। हम यहाँ पर पाना लगा रहे हैं तो पाने से स्टार्ट हो रहा है। हम चाबी लगाते हैं तो कोयल तो बराबर काम कर रही है, क्योंकि आवाज़ आ रही है कोयल की टक टक की। लेकिन जो बैटरी वायर का जो सप्लाई है इससे इस नट के अंदर नहीं जाता है, क्योंकि ये दोनों नट, वो पत्ती के अंदर क्या काम करती हैं, इस दोनों नट हैं ये बड़े वाले, इसी को अंदर से शॉर्ट करती हैं, तब जाके सप्लाई सेल्फ के अंदर जाती हैं और ये स्टार्ट हो जाते हैं गाइस। तो दोस्तों मैं और बता देता हूँ, मीटर को भी दिखा देता हूँ आपको मैं पास में जाकर। बैटरी सब कुछ कंप्लीट है, बैटरी नई वाली बैटरी लगी हुई है और बैटरी फुल चार्ज है। वीडियो को एंड तक देखें और स्किप ना करें। चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, हमारी रिक्वेस्ट है। तो दोस्तों मैं बैटरी दिखाता हूँ आपको। बैटरी एक नई लगी हुई है, इसी के अंदर ग्रीन लाइट आ रखी है, कंप्लीट ही पूरी चार्ज हो रखी है। और यहाँ पर फिल्टर को खोलकर हमने इसको सेल्फ को बाहर निकालना ताकि खोलने में आसानी रहे। हम इसी के अंदर अब नया वाले प्लेंजर और कैप प्लेंजर लगाएंगे। ये वाली इसी को हमने हटा दिया है। अब देख सकते हो ये वाली कितनी ख़त्म हो चुकी है, बिल्कुल ख़त्म हो गई, और क्योंकि नट आपस में टच नहीं हो रही। और अब हम ये वाली नई वाली लगा रहे हैं, उसके बाद में हम चलाकर दिखाएंगे आपको। ये वाली कोयल के अंदर जो एक साइड की तरफ डबल वायर लगा हुआ है, ये निकले हुए हैं डबल वायर, और एक तरफ जाडा वाला है, ये सिंगल वायर है। दूसरा यहाँ पर बॉडी में दे रखा है। तो इस वायर को आप ध्यान से देखना, मैं फिट कर रहा हूँ कौन सी साइड में कनेक्शन देना है। मेन ये हुआ है, इसको बहुत ध्यान से देखना। ये डबल वायर किस में लगेगा और ये वाला किस में लगेगा, इसको बहुत ध्यान से देखना आप। तो दोस्तों हमने इस केब को फिट कर दिए हैं। और अब मैं बताता हूँ, ये वाला जो मैंने दो वायर बताए हैं आपको, वो डबल वायर तो लगेगा। ये वाला 8 नंबर स्क्रू की तरफ ये पत्ती होती है, इसी के अंदर निकालना है उसको। और जो सिंगल वाला वायर है, जो वो हेवी गेज का जाडा वाला, इस वाले वायर को इस वाले पत्ती के अंदर कनेक्शन देना है। जो पत्ती 13 नंबर नट के अंदर कसी हुई होती हैं, ये सोलेनॉइड स्विच की अर्थिंग वाला है ये वाला।
किसी में ये अर्थिंग को डायरेक्ट बॉडी में दे रखा होता है, क्योंकि उसको बॉडी अर्थ फिल्टों के थ्रू नहीं मिलता है, तो इसी को हम डायरेक्ट बॉडी में अर्थ दे देते हैं। ये दोनों वायर का ध्यान रखें। और फिल्टे के अंदर जो नट कसना है वो इस वाले अर्थिंग वाले को फिल्टे की तरफ कसना है, इसमें नहीं कसे, वरना प्रॉब्लम रहेगी आपके। तो मिलते हैं गाइस नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद और जय भारत। इस तरीके से ये वाली जो पत्ती है ना, इस पत्ती वाली में ही कनेक्शन देगा ये। थैंक यू सो मच।